Very good morning, ladies and gentlemen, honorable guest of honor, Yog Rishi Swami Ramdev Ji Maharaj, His Excellency Sri Ranjit Ray, Indian Ambassador to Nepal, members of the Management Committee, Mr. R.S. Sarav, President, Mrs. Sarav, Mr. Mashkur Ahmed Lahiri, Vice President, Sardar Pritam Singh, Manager and Secretary, other dignitaries, members of the press, staff and my dear students. I welcome you all to the inauguration ceremony of the new school building. Modern Indian School is deeply honored to have much revered Swami Ramdev Ji with us today on this auspicious occasion. Most of you are aware that the foundation stone of the new building was laid by Swami Ji along with the then Indian Ambassador, His Excellency Sri Rakesh Sood, on 29th March 2010. I consider it a special blessing for all of us that Swamiji could preside over both events. Swamiji is particularly respected for his efforts in popularizing yoga as it is enunciated in Patanjali's Yoga Sutra and founding the Trust for Yoga and Ayurvedic Treatment. He has indeed brought this ancient knowledge closer to the masses through his untiring tours of India, Nepal and abroad, where he organizes yoga camps for the benefit of humanity. Therefore, his following and reputation transcends geographical boundaries. Swamiji has always demonstrated his special affection for young children by holding yoga sessions and discourses for youngsters, thus directing them towards healthy lifestyles away from sloth and junk food. I would like to inform Swamiji that Modern Indian School is teaching yoga to all its students since inception in 1978, and our young students will be putting up a short display today. I would like to thank Swamiji once again for making it convenient to be present today. Thank you, sir. All good things should start with a good note. Here comes the school choir to welcome you all with the song Swagatam Su Swagatam. आज हम सभी के लिए बहुत एक खुशी का मौका है कि स्वामी जी हम लोगों के साथ हैं. हम लोग उनके आशीर्वचन सुनेंगे और उससे इंस्पिरेशन लेंगे.
और हमारे दोनों देश जिसका जिनमें इतनी सौहार्दतापूर्ण हमारे संबंध हैं, मित्रता है, दोस्ती है, उसकी एक प्रतीक है स्वामी जी। और खासतौर पतंजलि जो है वो एक तरह से भारत नेपाल संबंध दर्शाता है, और मैं समझता हूं कि इससे बड़ा कोई एग्जाम्पल नहीं है हमारे दोनों देशों के संबंध के बारे में। तो एक बार फिर स्वामी जी आप यहां आए और सब बच्चों को इंस्पायर किया, मोटिवेट किया कि आगे अच्छा पढ़ें लिखें, संस्कार अच्छे बने, अपने संस्कृति में रूटेड रहें, क्योंकि हमारी जो संस्कृति है, हमारी हेरिटेज है, वो ही हमारी आइडेंटिटी है, और इसी आइडेंटिटी से हम दुनिया में जाने माने जाने जाते हैं। तो मैं समझता हूँ आप लोग सबके लिए, हम लोग सबके लिए एक बहुत ही अच्छा मौका है कि स्वामी जी हमारे समकक्ष हैं। और एक बार फिर स्वामी जी को मैं बहुत बहुत का आभार व्यक्त करता हूँ कि उन्होंने अपने समय निकाल कर यहाँ आए हम लोगों के सबके साथ। और स्टूडेंट्स को माय बेस्ट विशेस टू ऑल ऑफ यू फॉर वेरी हैप्पी सक्सेसफुल ईयर्स अहेड इन द स्कूल एंड वेरी वेरी सक्सेसफुल करियर। May I now have the pleasure of requesting our eminent Baba Ramdev to speak a few words to enlighten and stimulate everyone present here. Modern Indian school, उसमें दोनों चीजें, आप modern भी हैं और जो हमारी indigenous, जो हमारा knowledge है, heritage है, हमारा culture, हमारे customs, हमारा प्राइड, उस सबको साथ में लेकर के चल रहे हैं। अभी इस औपचारिक रूप से भवन का लोकार्पण हुआ, मैं वहां भी बच्चों से बात कर रहा था। पहले तो मुझे बहुत खुशी हुई कि बहुत सुंदर भवन बनाया और इन सुंदर भवनों में सुंदर जीवन का निर्माण कर रहे हैं मॉडर्न इंडिया स्कूल में, उसके लिए आप सबको बहुत बहुत बधाई। भवन भी सुंदर होने चाहिए, अच्छी बात है, और भवन जिसके लिए बनाए जाते हैं वो जीवन को बहुत ही सुंदर होना चाहिए। इस धरती पर करीब कितने लोग रहते हैं बच्चों? पूरी इस यूनिवर्स में, इस पृथ्वी पर कितने लोग रहते हैं? करीब 700 करोड़ लोग। तो 700 करोड़ लोगों में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पूरे वर्ल्ड को लीड करते हैं, कोई इकोनॉमिक फील्ड में, कोई पॉलिटिकल फील्ड में, कोई एक एक देश को पूरा ओवर ओवर वर्ल्ड। जब दुनिया के पावरफुल लोगों की लिस्ट बनती है तो उसमें कहा जाता है ये लोग पॉलिटिकली बहुत पावरफुल है, पूरे वर्ल्ड में 100 पॉलिटिकली पावरफुल लोग, ये इकोनॉमिकली पावरफुल लोग, ये सोशली, ये साइंटिफिकली जो पावरफुल लोग होते हैं, तो पूरी दुनिया में मुश्किल से 700 लोग होते हैं जो बहुत पावरफुल होते हैं, जो पूरे वर्ल्ड को लीड करते हैं। तो वो लीडिंग कैपेसिटी बच्चों आप में भी है या नहीं? तो जोर से बोलो भाई, इतना देर क्यों? तो वो लीडिंग कैपेसिटी आपको अचीव करने के लिए किसी कंट्री की जरूरत है, किसी कास्ट की जरूरत है, किसी रिलीजन की जरूरत है? तो कोई भी कंट्री का, कोई भी कास्ट का, कोई भी रिलीजन का व्यक्ति वर्ल्ड को लीड कर सकता है, और वो आप ही हो सकते हैं। तो इतना देर से क्यों बोल रहे हैं? तो जब ये आप भी हो सकते हैं तो इसके लिए क्या जरूरत है? टैलेंट, एक बच्चे ने बोला, इसके लिए जोरदार उसके लिए ताली बजाइए। तो एक बच्चे ने बोला टैलेंट, तो ये यू हैव टैलेंट, तो आपके पास टैलेंट है, नॉलेज है, आपको अच्छे इंस्पिरेशन भी है, आपके अंदर स्ट्रेंथ भी है, पावर भी है, कैपेसिटी है, तो और किसी में कम ज्यादा तो नहीं है, थोड़ा बहुत 99% तो इक्वली है। हो सकता है कोई थोड़ा तगड़ा होगा, किसी की मसल थोड़े स्ट्रांग होंगे, हार्डवेयर थोड़े ऊंचे नीचे हो सकते हैं, सॉफ्टवेयर सबका इंक्रीज होता है।
जो थोड़ा रोज एक्सरसाइज करेगा तो उसके थोड़े मसल्स छोले छोले बन जाएंगे। तो किसी में थोड़ी पावर होगी तो थोड़ा, यदि मान लीजिए फिजिकल फाइट हो रही है तो जैसे किसी में पावर हो तो मैं अभी दिखा सकता हूं, तो आपको फटकने लगा सकता हूं। क्यों? ये थोड़ा स्किल होता है इसका भी, कि आपको रेसलिंग आता हो तो आप किसी को दूसरे को पटक नहीं दे सकते। थोड़ा बहुत माइनर डिफरेंस है, लेकिन आप सबके भीतर ब्रेन एक जैसा है, हार्ट एक जैसा है, अंदर से पूरा बॉडी का सिस्टम एक जैसा है, सॉल एक जैसा है, सॉल इज इक्वल एवरीवेयर। तो आपके अंदर जब सब कुछ चीजें एक जैसी है तो फिर कुछ लोग दुनिया में बहुत महान बन जाते हैं, उनको बोलते हैं ग्रेट पर्सन, उसके बारे में बोलते हैं तो एकदम इसने तो लाइफ में सक्सेस पा लिया, और कुछ कहते हैं ये फिसलती है। तो आपको लाइफ में सक्सेस होना, आपको भी ग्रेट बनना, आपको भी रोल मॉडल आइकॉन बनना, और आप बन सकते, और मैं भी आपके सामने खड़ा हूं, मैं भी एक रोल मॉडल हूं। हो गया, अब मैं क्या करूं? मैंने लाइफ में अचीव किया। आज पूरे वर्ल्ड में योग का नाम लिया जाता है, तो उसमें वर्ल्ड का नंबर वन योग गुरु कौन है? तो इसका मतलब आपको भी पता है। तो वर्ल्ड में नंबर वन योग गुरु बाबा, और वर्ल्ड में सबसे बड़ा ब्रांड बनाने वाला भी बाबा। अब तुमको भी लाइफ में कुछ करना है ना, इसलिए मैं अपना एग्जाम्पल दे रहा हूं। इसलिए नहीं कि मेरी पढ़ाई करो, मेरी पूजा करो, नहीं, मैं इसलिए बोल रहा हूं। और मैं पैदा हुआ एक अनपढ़ माँ बाप के घर में, एक सामान्य पोर फैमिली। मैंने खेती भी की, मैंने गाय भैंस का भी सेवा किया। सारे जो घर में काम करते हैं कॉमन मैन, वो सब मैंने घर में काम किया, और गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा। हमको तो इतनी बिल्डिंग देखने को भी नहीं मिली। इतनी बड़ी बिल्डिंग में तो हमको घुसने की हिम्मत ही नहीं हो पाती थी। हमको पता था इस बिल्डिंग में बड़े बड़े आदमियों के बच्चे पढ़ते हैं। हम सरकारी स्कूल में पढ़े, वन टीचर फाइव क्लास, एक टीचर और क्लास कितनी? पांच। हम सेकेंड हैंड बुक लेके पढ़ते थे, और पढ़ाई करके अगले साल जितने में खरीदते थे उतने में उस उन पुस्तकों को दूसरे बच्चों को बेच देते थे, तो फ्री में पढ़ाई होगी। और तुम्हारी पढ़ाई में जितना एक साल में खर्च होता है उतना मैंने पूरी जिंदगी में खर्च नहीं किया। तुम्हारी एक साल तो मैंने ज्यादा बोल दिया, एक महीना बोलना पड़ेगा। तो आप लोग पढ़ाई करने के लिए क्या इसका मतलब मैं फिजिकल फिटनेस के लिए एक्सरसाइज भी करता था? मैं हर दिन एक घंटा एक्सरसाइज करता था। आप कुछ बच्चे कहते हैं बाबा जी योगा तो करना चाहते हैं, टाइम नहीं है। टाइम क्यों नहीं है भाई? तुम लोग सोते हो कि नहीं सोते हो? खाते हो कि नहीं खाते हो? टॉयलेट जाते हो कि नहीं जाते हो? कुछ तो वहीं बैठे रहते हैं एक घंटा। कहते हैं वक्त नहीं है, और वहां टॉयलेट में बैठे बैठे कुछ तो दो दो तीन तीन बार चक्कर लगाते हो उसमें। तो भाई एक घंटा यदि आप योग करोगे और कुछ नहीं होता है, मान लीजिए किसी दिन आप कहते बहुत बिजी एग्जाम चल रहा है, तो भी आप दो मिनट ऐसे कर लो, एक बार करके देखो। किसी किसी को तो अंदर माल मसाला निकलने की संभावना है। दो मिनट करो तो इससे आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम ऐसा कर लोगे तो तुम्हारा रेस्पिरेटरी सिस्टम एकदम स्ट्रांग रहेगा। आपका इम्यूनिटी पावर स्ट्रांग होना चाहिए ना, ये तो किसी किसी की तो गंगा यमुना बहती रहती है। सर्दी नहीं लगनी चाहिए आपको, गर्मी भी नहीं लगनी चाहिए। मैं कभी भी स्वेटर नहीं पहनता। क्यों? गर्मी बाहर नहीं स्वेटर में, नहीं गर्मी भीतर है, और भीतर की गर्मी खत्म हो गई तो रजाई ओढ़ लो, जाने पर हो गए। सब कुछ अपने अंदर है, दूसरा कपाल भाती क्या करो?
ये जरूरी करना है सबको इससे रेस्पेक्ट। देखो तीन चीजें ठीक होना बहुत जरूरी है बॉडी के लिए। आप लाइफ में सक्सेस होना चाहते हो तो तीन चीजें जरूरी है, हेल्दी बॉडी, शार्प ब्रेन एंड कंटिन्यूअस हार्ड वर्क। कितनी चीज बताई? फर्स्ट हेल्दी बॉडी, सेकेंड और थर्ड कंटिन्यूअस हार्ड वर्क। ये बिटिया बड़ी तेज है इधर बैठी है। माने ऐसा हमारा ध्यान होना चाहिए इन बातों के ऊपर। ये सक्सेस का मंत्र कुछ नहीं है लाइफ में। यदि आपके पास तीन चीजें हैं, हेल्दी बॉडी है, शार्प ब्रेन है और आप कंटिन्यूस हार्ड वर्क करते हो तो दुनिया में कोई ताकत नहीं आपको रोक सके, आप दुनिया के प्रथम व्यक्ति बनोगे। यदि में तीन में से एक भी चीज गड़बड़ होगी ना तो आप आगे नहीं बढ़ सकते। अब आपके पास ब्रेन तो बहुत शार्प है, हार्ड वर्क भी करते हो, लेकिन बता रहे आप कभी कमर दुख रही है, कभी घुटना दुख रहा है, कभी सर दर्द हो रहा है, कभी ब्लड प्रेशर, शुगर, किसी किसी बच्चों को तो आजकल कैंसर तक की प्रॉब्लम होने लगी है छोटे छोटे बच्चों। हाँ, हेल्दी बॉडी चाहिए, दूसरा ब्रेन बहुत शार्प चाहिए और तीसरा कंटिन्यूस हार्ड वर्क करने का आपको उत्साह चाहिए। नहीं तो क्या एक दो दिन काम करते हैं फिर फिसड्डी होगी बैठ जाते, ये नहीं चलेगा। हेल्थ के लिए एक तो ये रेस्पिरेटरी सिस्टम का, दूसरा ये पूरा इससे तो रिप्रोडक्टिव ऑब्स्ट्रक्टेड हार्ट का सारे सिस्टम यहां से जुड़े हुए हैं। मैं छोटे छोटे बच्चों को जब देखता हूं कि आगे यहां से पूरा डाइनिंग टेबल लेके घूमते रहते हैं, ये देख रहे हैं मामला। आप लोगों के प्रिंसिपल बड़े स्मार्ट हैं। नहीं तो देखता हूं कहीं जगह जो प्रिंसिपल है उसी का प्रिंसिपल गड़बड़ हो जाता है। कहो ये करके देखो बच्चों। अभी मुझे प्रिंसिपल साहब ने बताया आप लोग योग करते हो, अभी टेस्टिंग कर लेता हूं करके दिखाओ मेरे को, बता दो भैया कितना करते हो तुम। करके देखो, कुछ बच्चे तो ठीक कर रहे हैं, कुछ का हिल ही नहीं रहा है, पूरा ट्रैफिक जाम है। ये रोज 5 मिनट क्या करो बच्चों, इससे कभी भी इधर देखो, इधर राइट में लीवर है, इधर स्प्लीन है, फिर बीच में इंटेस्टाइन है, इधर ही पेनक्रियाज होता है, उसके गड़बड़ होने से डायबिटीज होते हैं, अंदर किडनी है, बेटियों का इधर यूट्रस ओवरी है, इधर पुरुषों का प्रोस्टेट है, यहां पर स्टोमेक है, इधर ही गॉल ब्लैडर है, ये यदि हिलेगा नहीं तो सब अंदर से गड़बड़ हो जाएगा। जहां गति होगी वहां शक्ति पैदा होती है, जहां मोटिलिटी नहीं होती है वहां सब कुछ अंदर से गड़बड़ हो जाएगा। ये क्या है? और तीसरा फिर ये अनुलोम विलोम में इससे ब्रेन बहुत जबरदस्त रहेगा, लेफ्ट नॉस से राइट ब्रेन, राइट से लेफ्ट ब्रेन रिलेटेड है, कनेक्टेड है, बहुत जबरदस्त है। ये क्या है? नहीं तो पढ़ते हो याद होता ही, याद करते हो अगले दिन भूल जाते हो, कोरा कागज को रही रहता है। वो कठिन है ये, जैसे ब्रेन ऐसे घुमाना, तुम भी घुमाओगे। लेकिन आपको तीन चीजें मैंने बताई, देखो मेरा टाइम बहुत वैल्यूबल टाइम है, मैं जो बता रहा हूं उसको ध्यान से सुनना। मेरे जैसा आदमी जिसका एक एक दिन की कीमत कई करोड़ रुपए, इतनी देर भाषण देने का भी 1 करोड़ रुपए चार्ज लग रहा था, लेकिन मैं आपको फ्री में टिप्स दे रहा हूं कि आपको है, मैंने ये तीन चीजें एक साथ बता दी आपको। मैंने बोला आपको लाइफ में सक्सेस चाहिए तो क्या चाहिए? हेल्दी। आपने ये भी भस्ते का कपाल बांध के अनुलोम विलोम किया तो आपकी बॉडी और ब्रेन भी और कंटिन्यूस हार्ड वर्क करने का आपको अंदर से इंस्पिरेशन मिलेगा। इंस्पिरेशन कहां से मिलता है? कहां से? अंदर से। कहां से? पैर में से मिलता है, हाथ में से मिलता है, लीवर में से, हार्ट में से या ब्रेन में से? अब इसका उत्तर ठीक देना पड़ेगा, दो ही जगह बस की, या तो हार्ट या ब्रेन। हार्ट में इमोशन पैदा होता है कोई? सारे इमोशन ख्याल से पैदा होते हैं, या तो रिफ्लेक्ट होता है, इसलिए याद रखना। ये कहते हैं ना, मेरा तो दिल धड़का है, दिमाग से भी काम ले लेना। नहीं तो खाली दिल दिल की मानोगे ना तो कहीं ले जाके डुबो देगा।
उलझ मत दिल बहारों में, बहारों का भरोसा क्या, सहारे टूट जाते हैं सहारों का भरोसा क्या। तमन्नाएं जो तेरी हैं फुहारे हैं, ये सावन की फुहारे सूख जाती हैं, फुहारों का भरोसा क्या। परम प्रभु की शरण लेकर विकारों से सजग रहना, कहां कब मन बिगड़ जाए, विकारों का भरोसा क्या। आदमी का मन कहीं भी गड़बड़ हो जाता है। मैंने एक से बोला, तुमने यार इससे प्यार कर लिया, इसमें कोई प्यार करने की कोई दिखती है कोई चीज। बोले दिल को ना आंखें नहीं होती, मेरे को ऊपर तो दे रखी है, दिल को दिल को हाँक नहीं, ऊपर दिमाग और आंखें ऊपर दे रखी, इनसे काम नहीं लेता। सुनो बच्चों, जो गिली क्या, एक घंटा योग करो, फिर आप 16 से 18 घंटा आप हार्डवर्क कर सकते हो और अंदर से आपको इंस्पिरेशन मिलेगा। बहुत से लोग मुझसे कहते, बाबा आपका, आपको कहां से इंस्पिरेशन मिलता है, आपका आइडियल कौन है, आपका रोल मॉडल कौन है। मैंने कहा मुझे अंदर से इतना मिल जाता है, बाहर की जरूरत ही नहीं पड़ी आपको। और मेरा ये सपना ही नहीं है, और जो मैंने सोचा मैंने उसको हकीकत में तब्दील किया। मैं एक बाबा जी हूं, सन्यासी योगी, जिसको अपने लिए कुछ नहीं करना। मेरे पास एक इंच जमीन नहीं है, एक रुपए बैंक बैलेंस नहीं, अभी तक बैंक अकाउंट खोला ही नहीं। क्यों, जिनके भी अकाउंट्स में पैसा है सब मेरा ही तो है। भाई जब सबको अपना मान लिया तो सब अपने, राधे श्याम जी वाले भी मेरा शेयर है। अरुणती आप परेशान मत होना। तो ये अरुण जी सोच रहे हो कि बाबा जी ने आज नया दावा कर दिया। तो थोड़ा मेरा हंसने हंसाने का स्वभाव है, आप लोग थोड़ा खुश रहा करो, खुश मैं देखते हो ऐसे रहते हो जैसे सारी धरती का भूत रिली से। अरे भाई खुश रहो और काम भी करो, खुश भी रहो। तो मैं बोल रहा था आपसे, जैसे मैंने पहले ठाना था कि मुझे हमेशा नंबर वन रहना, जब मैं स्कूल में पढ़ता था तो वहां नंबर वन था, जब गुरुकुल में पढ़ता था वहां नंबर वन था, तब जब योग करने लगा तो वहां नंबर वन हो गया। मैंने किसी को पराजित करने के लिए नहीं सोचा, मैंने सोचा जब मुझे भगवान ने ब्रेन दिया, एबिलिटी दी, कैपेसिटी दी, स्ट्रेंथ दिया, विजडम दिया, पावर दिया, तो मैं पीछे क्यों रहूं, मुझे आगे ले जाए। फिर हमने अलग अलग काम किए, पूरी दुनिया में आज इंटरनेशनल योग डे हुआ है, तो उसके लिए भगवान ने हमको साधन बनाया, निमित्त बनाया। आज पूरी दुनिया में लोग कपाल भाती या अनुलोम विलोम को जानते हैं। पहले हिंदुस्तान के जो बच्चे थे वो हीरो हीरोइंस के नाम जानते थे और कुछ उल्टे पुल्टे नाम जानते थे। आज हिंदुस्तान सहित, नेपाल सहित पूरी दुनिया के 700 करोड़ योग नाम जानते हैं, कपाल भाती अनुलोम विलोम शीर्षासन जानते हैं। तो ये क्या है, यह है कि आप कुछ भी करें तो कर सकते हैं पूरी दुनिया के अंदर। ये तो एक योग, दिस इज ओनली वन फील्ड, एक फील्ड है। तो फिर हमने ब्रांडिंग में काम शुरू किया। अभी हम लोग इस साल करीब 10,000 करोड़ रुपए का पतंजलि का टर्नओवर करने वाले हैं। कितना आपको अच्छा लग रहा है? अरे विदेशी कंपनियां जो सब कुछ अपना लूट के ले जाती थी, हिंदुस्तान का भी नेपाल का भी, यहां भी लूट रही हैं। यहां भी इधर यूनिलीवर ही नाम है कि नेपाल लीवर नाम है, यूनिलीवर, वो भी नेपाल का लीवर खराब करने में लगे, इन सबको भी थोड़ी देर में भगा देंगे हम। क्या करना है, जो अपने देश के अंदर ब्रांड बनाओ, अपने देश की प्रॉस्पेरिटी बढ़ाओ। हमने बोला है अब भारत के बाद नेपाल में भी पतंजलि बड़े रूप में आने वाला, और जो यहां से प्रॉफिट कमाएंगे यहीं पर एजुकेशन में और यहां देश की नेपाल की सेवा में लगाएंगे। और आने वाले 5 सालों में पतंजलि कम से कम 1,00,000 करोड़ का ब्रांड होगा। कितना पता है, कितना होता है? 1,00,000 करोड़ बहुत बड़ा अमाउंट होता है, लेकिन आप कर सकते हैं, आप भी कर सकते हैं। मैं इसलिए नहीं कर रहा हूं कि मुझे कोई पतंजलि की ब्रांडिंग कर रहे हैं यहां पर आपके बीच में, मैं आपको यह बोल रहा हूं कि आप भी लाइफ में किसी भी फील्ड में, चाहे हेल्थ हो, एजुकेशन हो, चाहे वो कॉर्पोरेट फील्ड हो, चाहे वो साइंटिफिक फील्ड हो, चाहे पॉलिटिक्स हो, जहां पर भी आपको जाना है वहां जा सकते हो और बुलंदी पर पहुंच सकते हैं। लेकिन बस उसके लिए आपको जिद चाहिए, संकल्प, मुझे ऐसा होना है, कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं। और उसके लिए आपको हार्डवर्क करना पड़ेगा, ऐसे नहीं कि कभी देखने में लग गई पिक्चर, दूसरों की पिक्चर देखे तो तुम्हारी तो पिक्चर खराब होनी है। हमने कभी पिक्चर नहीं देखी, कभी टीवी नहीं देखा, कोई फुर्सत ही नहीं मिली। कभी लोग कहते हैं बाबा जी आप छुट्टी कैसे करते हो, मैंने कहा काम करने में एंटरटेनमेंट करते हैं। वर्क इज वर्शिप, वर्क इज एंटरटेनमेंट, वर्क इज एवरीथिंग। आप काम को इतने खुशी से करो कि उसी में आनंद मिल जाए आपको।
मैं योग कराता हूं तो आनंद करते हुए कराता हूं, कर्मयोग करता हूं, सब चीजें करता हूं तो खूब आनंद से करता हूं, कभी कोई माथे पर बोझ नहीं देता हूं। ऐसे बच्चे मैं आपको देखना चाहता हूं और मुझे पूरा विश्वास है मॉडर्न इंडियन स्कूल के बच्चे पूरी दुनिया में नंबर वन होकर के दिखाएंगे, ऐसी मैं आपसे अपेक्षा करता हूं। आपको बहुत बहुत मेरी शुभकामनाएं, क्योंकि आज हमको थोड़ी सी देर के लिए आपके बीच में आए थे, आपके बच्चों का और योग भी देखना है आपका, और मैंने बोला है कल से सबको योग करना है, यहां जो योग कराते हैं थोड़ी देर का वो एक्स्ट्रा में सुबह सुबह क्या हो एकदम आपको फिर देखना सब कुछ आपके भीतर से आपको प्राप्त होगा। आप सबको राजेश श्याम जी को, अरुण जी को, प्रिंसिपल साहब को, आप पूरे के ऑर्गेनाइजेशन को, और अब तो देखो मैंने इस स्कूल का स्थापना भी मैंने किया है, उद्घाटन भी मैंने किया, तो अब ये स्कूल मेरा है। जो स्कूल मेरा है उसमें योग होना चाहिए और उस स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे मेरे जैसे होने चाहिए कि जहां भी रहेंगे वहां नंबर वन बन करके रहेंगे, आगे झंडा थाम करके रखेंगे, झंडा गाड़ करके रखेंगे, ऐसा बन करके दिखाना है। जमीन सलाम करे, आसमां सलाम करे, मेरे साथ गाना पड़ेगा आपको। पहले वाला तो प्यार का गीत था, मैंने नहीं गाया, मेरे साथ गाओगे? जमीन सलाम करे, आसमां सलाम करे, जमीन सलाम करे, करो काम की सारा जहां सलाम करे, जमीन सलाम करे, आसमां सलाम करे, जमीन सलाम करे, आसमां सलाम करे, करो काम की सारा जहां सलाम करे, करो काम की सारा जहां सलाम।